फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल स्नेहारी फैमिली में आपका वेलकम है। सो फ्रेंड्स, वीडियो को एंड तक वॉच कीजिए, स्किप ना करें तो बने रहें। फ्रेंड्स, मैं फेस के दुपट्टा लगा रखा है क्योंकि ना मुझे सांस में दिक्कत है, एलर्जी वगैरह होती है। तो ये जाने वाले का काम करने में मुझे इससे एलर्जी होती है, तो इसलिए मैं इसको अच्छे से दुपट्टे को कवर करके फेस को और फिर अपना कर रही हूँ काम, क्योंकि ये काम करना भी ज़रूरी है गाइस। ऐसे साफ सफाई नहीं करने से भी काम नहीं चलता है। बिना बच्चे थोड़ा सा ख़राब कर देते हैं, मतलब सोते हैं तो इधर उधर करके शरारत करते रहते हैं सारा दोपहर, और इसको बहुत ज़्यादा ख़राब कर देते हैं। इसलिए मैं इस डस्ट को अच्छे से क्लीन करके झाड़ के बिछाऊंगी। उसके बाद जाला वाला का काम तो पहले हो चुका है, अब झाड़ के इनको बिछा दूंगी। एंड उसके बाद नीचे झाड़ू लगानी है, बस फिर मेरा काम हो जाएगा। सारा जा गया है जितनी नमन ठीक है। फाइनली बैठक हो गया है क्लीन। ये देखो कैसा लगे हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अच्छे से जाला वाला तार दिया, झाड़ू लगा दी, सारा काम कर दिया। तो चलो गाइस, मेरी वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट जरूर रीड करना। मैं रीड करती हूँ। बाय गाइस।